हाँ भानु, क्या कर रहा है आज? आज एसएसडी लगा रहा हूँ ये सीपीयू में। इसमें प्राण डालने की कोशिश कर रहा हूँ। ये किस भूत का सिस्टम है? ये कैसे लगाते हैं दिखा? ये एसएसडी में जो दिखा रहता है लोगो, अच्छा, स्क्रू पॉइंट देता है इसमें हाँ। ऐसे लगा। सबसे आसान तरीका है ये। ये सबसे आसान तरीका है। चलो बहुत बढ़िया। एसएसडी लगती है, इसमें 4 चांद लग जाएंगे। हाँ, चांद चांद रॉकेट की स्पीड से उड़ेगा ना? हाँ बिल्कुल ओके, बिल्कुल। चलो लगाओ, वेरी गुड।